डॉक्टर साहब, मैं उंगलियां चटकाता हूँ, बहुत अच्छा लगता है। क्या मेरी उंगलियां खराब या टेढ़ी तो नहीं हो जाएंगी? जी हाँ, अगर गलत डायरेक्शन में फोर्स लगा के, मान लीजिए टेढ़ा या बहुत ज्यादा ऊपर करके अगर फोर्स लगाएं तो इससे उंगली में सूजन आ सकती है या लिगामेंट इंजरी भी हो सकती है, जिससे इंस्टेबिलिटी भी हो सकती है। ऐसा पाया गया एक रिसर्च में कि जो लोग अपनी उंगलियां रेगुलरली और बहुत ज्यादा चटकाते हैं, उनकी ग्रिप स्ट्रेंथ थोड़ी कम होती है एज कंपेयर टू वो लोग जो उंगली नहीं चटकाते। तो दोस्तों, उंगली चटकाना कोई बुरी आदत नहीं है, बट हाँ, उसकी आवाज अनोइंग हो सकती है दूसरे लोगों के लिए। इससे आपकी उंगलियां खराब नहीं होंगी, ना ही टेढ़ी होंगी।